हेलो फ्रेंड्स देखंतु आज हम पाक ये गोटे बाजाज रो ग्राइंडर आसी तो ए ग्राइंडर रे हमर बहुत किछि फॉल्ट आसी दीटा तीनटा फॉल्ट आसी तो चलंतु आकु मु फास्ट आपन को चलै कि देखौ जे यादर कोन कोन फॉल्ट है छि एवं ग्राइंडर जदि आपनकर घरे घरे ही ग्राइंडर व्यवहार होतिबा एवं ए जो सामान्य फॉल्ट को आपण केमिति बहुत सहज निजे मध्य चाहिले घरे आकु ठीक करि परिबे तो से विषय रे आपन को ट्रिक एवं टिप्स कहब तो चलंतु फास्ट मु सीरीज रे सप्लाई देली देखंतु। एबे डायरेक्ट लाइन रे दउची देखंतु तो फॉल्ट तो देखले एबे चलंतु आकु आमे ठीक करबा जे प्रॉब्लम कौन है जी तो प्रॉब्लम एक रे स्विच खराब है जी द्वितीय रे हमर कौन खराब है जी द्वितीय रे देखिबे एमतिया साउंड बहुत जोर आछी जा द्वारा कि आपण मध्य ठिया है कि ता पाखे बाटी पारे तो ए प्रॉब्लम को केमिति रिपेयर करा जाए तो ग्राइंडर टोटल पार्ट्स को खोलिबा एवं ता भीतर कौन कौन लगी एवं कौन कौन व्यवहार है सब विषय जानिबा तो चलंतु फास्ट आकु जतबळे हमें खोलिबा ता ऊपर कपलिंग की खोलिबे तो कपलिंग की किछि एमती ही खोला जाए तो कपलिंग को डायरेक्ट गोटे पेचकस नेबे ता साहाय्य आंटी देले तो सी हमर खोली जो तापरे देखन ता पछपटे जो पेचौरा थबो तो पेचौरा को मु खोली देई कि आपन को देखौची तो देखंतु फ्रेंड्स ग्राइंडर को खोली देला परे ता भितरे गोटे मोटर थबो एकरे डाहाण पटे देखंतु जोटा लागि कालियाटे तो सेटा होजी हमर स्विचटा ओवरलोड स्विच तापरे ए जो स्विच रे जो चारटा तार लागि जे तो तार होजी एटा कनेक्शन तो एई तीनटा जिंस ही ग्राइंडर रे थाए गोटे होजी ओवरलोड स्विच जोटा कि हमर कोन करे हमर ग्राइंडर को सुरक्षा देते माने ग्राइंडर जतो अधिका जोरे तातिबो किंबा ग्राइंडर रे ओवरलोड जतो प्रॉब्लम आसीबो तो सेतबळे ए स्विचटा हमर ऑटोमेटिक ट्रिप करि जाय तापर पुणी ताकु किस समय बंद करी पुणी चापी देले तो सी चले तो ग्राइंडर पछपटे जो स्विचटा देखते सेटा होची ओवरलोड स्विच जेतबळे आपण ग्राइंडर चलाउथबे ऑटोमेटिक बंद हो जिवो ताकु 10 मिनिट छाडी देबे एवं ता स्विच को चापी देबे तो सी ऑटोमेटिक चलिबो तापर मोटर जो तीनटा तार सब मोटर देखियो चारिटा तार ही बाहरतबो गोटे होची कॉमन तार देखो गोटे जो कला तारटा मु आगो मेन लाइन तारटा काढी दे तो आपन को बुझिया को सुविधा हो तो स्विच रे देखिए 4टा पॉइंट किंबा 5टा पॉइंट थबो एवं मोटर रु बाहर थबो 3टा तार तापरे मोटर चारि पटे देखिए 4टा नट थबो तो ताको आपण खोली साइला परे मोटर हमर टोटल बाहर को ही पळे आसीबो तो मु फास्ट ताको टोटल तापरे मोटर को काढ़ी साइला परे मोटर ऊपर जो देखो दुईटा नट थी तो से दुईटा नट को खोलिबा कहीं आमर ये जो फॉल्ट है ये बूस्ट प्रॉब्लम तो यही जगह देखो यही जगह आपन केमी जानिबे आपन ये जो बूस्टा आमर कौन है ना घसी खाईदे तो से जगह साफ्ट को जितेबाला आपन एकर सेकर करेंगे ये साफ्ट ऊपर एकर सेकर करेंगे देखो केते गैप रोचे देखो साफ्ट जो मुझे हल्लाऊँ केते गैप रोचे तो सी जो एबेका टाइम जो तादे कौन ग्राइंडिंग हो तो तादे बूस रे सी बाडे हो तेणुक आमर एमती गर्जन कला भाया साउंड हो तो चलतु फ्रेंड्स आकु बूस को काढ़ा एवं रिपेयर करवा तो बूस काढ़ापी देखो मुझे पंच नहीं तो ऊपर मार्तुल साहाଯ୍य आस्ते आस्ते की बाड़े तले गोटे पटाटे रखिए ना सी कौन हम ना आप आलुमिनियम बेस थाए तो से बेस आमर भांगी जीवार संभावना थाए है तो ताको आप मार्तुल साहाଯ୍य एमती ही बाड़े तो सेटा गली पड़ो तो देखो तार बूस बाहरी गला परे तो यही ही बूस लगी थाए तो जेतिक नंबर रो बूस लगी थे बूस लगी थाए तो आपन सही नंबर रो बूस लगेबे जदि आपन बूस खाई थाए नल बेले बेले साफ्ट मध्य खाई जाई थाए कोटा ये जो आर्मेचर थुआई देखुछन तो आर्मेचर रो साफ्ट मध्य खोरी जाई थाए सेतै ए बूस रो सब साइज मिलुची 2x 3x एवं देखंतु एल्युमिनियम रे मध्य 3टा कणा थाए देखंतु जो थरे आपन डायरेक्ट जदि एपटिया न बाहर करि परिबे तो ता पई मध्य गोटे उपाय अछि गोटे कंटा नेबे हैला गोटे कंटा साहाय्य ता भितर जो कणा अच्छी जो 3टा कणा तो से कणा को कणा भितर कंटाटा को पूरे बाड़ेले तो ता भितर जो लॉकटा दिखाई तो सी आमर बाहरी जीवो तो देखंतु ये जो बाहरला दुईटा जिनस गोटे तुला गोटे हूँ बूस गार्ड माने बूस को रखापी तो फ्रेंड्स जानी था ये जिनस आपन को कई एते क्लीयरली कहीं भी
आपन कहबेनि ए जिनस केमी चेंज करा जाए। तो ए जिनस आपण मध्य चाहिए रिपेयरिंग रे आपण यूज कर परिबे ए ट्रिक गुराक। तो जो थरे भी सेमती कणा न थाए तो आपण ड्रिल मशीन साहाय्य कणा करिकी से बुश गार्ड को काढ़िया को पड़ो। तापर ए जगह आम कौन करवा ना नुआ बुश लगेगा। नुआ बुश लगे तो ए बुश गार्ड को नुआ बुश गार्ड फिटिंग करिया। तो आपको सब मो जल्दी आपको स्पीड करके देखा कहीं टाइम अधिका हो। तो तापर एबे कौन करेंगे ना आप जो नुआ बुश ने नुआ बुश को साफ्ट रे पुरैकी देखिए जमती से पूरा ठीक रे ही जाऊँ अति ढिला कि अति टाइट भी हो है। तो बुश नंबर देखो जो 048 48 नंबर बुश था तो से 48 नंबर बुश आसला ये ठीक ताधरे जाऊँगी। तो आपको मु फिटिंग करी आपन को देखा तापर आम ताको चलेबा एवं आमर साउंड क्लियर है कि नहीं देखिबा। तो फाइनाली देखंतु या आमर फिटिंग हो गला। तो फिटिंग हो गला परे मु आपन को कनेक्शन करके आपन को देखाऊँ। तो देखले तो फ्रेंड्स ए फॉल्ट आमर क्लियर हो गला एबे। तो आमर जो ये बुश प्रॉब्लम थिला बा साउंड प्रॉब्लम थिला तो ये आमर क्लियर होला। जदि भी आपन देखिए बुश शीघ्र खाई नहीं एवं टिके खाई चलिबो तादरे आपन को करिए ना मोबाइल देकी भी साउंड को आपन मैनेज कर परिबे। तो चलंतु एबे हमें स्विच टाको चेंज करके देखिबा। तो मु फास्ट ए जो मोटर को फिटिंग कर दउछि तापर आपन को फिट स्विच फिटिंग करके देखउछि। तो तापर देखो ए स्विच को आम खोलिबा। तो ए स्विच को खोलिकी ए जगह नुआ स्विच को फिटिंग करिबा। तो नुआ स्विच फिटिंग करी आपन को कनेक्शन देखौछि। तापर देखो ए जगह तार कनेक्शन केमती करा जाए। तो फास्ट तार स्पीड कंट्रोल 3टा तार थबो। तो आपन खोलला बेले मार्क करथबे एवं तापर मध्य लेखा थबो 1 2 3 जोटी आपन खोलिथिबे। तो आधर 3टा तार देखंतु गोटे नाली अछि जोटा फुल स्पीड, हळदिया जोटा अछि मीडियम स्पीड, धଳାटा जोटा हमरा स्लो स्पीड अछि। तो ए 3टा को कनेक्शन कर सारी मु तापरे आउ गोटे जो कॉमन पॉइंट रहला सेटा हमरा सर्किट ब्रेकर रे दे देबी। मेन लाइन रो गोटे पॉइंट सर्किट ब्रेकर रे ए ग्रीन तारटा दिया आर्थिंग वायर रे एवं नाली तारटा दिया स्विच पॉइंट रे। तो एतिकी ही तार कनेक्शन चलंतु फाइनल आपन चलेकी देखौछि।